राष्ट्रीय टीवी और मैं हूं राजेश मिश्रा। मैं लेकर आ गया हूं जनता की आवाज़। मैं इस वक्त हूं छपरा नगर निगम के वार्ड नंबर 44 में और यहां से मैं दिखाऊंगा कि जो सड़क का स्थिति है, वर्तमान स्थिति है और पिछले 5 साल में क्या कुछ यहां पे हुआ है, उसको मैं दिखाने के लिए आया हूं और लोगों से यहां पे जानूंगा कि जो जनता यहाँ पे है वो क्या कहती है और क्या नगर निगम के जो विकास किया है उससे वो संतुष्ट है या नहीं है। आइए हम यहाँ पे कुछ लोगों से बात करेंगे और जानते हैं कि क्या स्थिति है। उससे पहले मैं दिखाना चाहूँगा कि देखिए ये सड़क जो है, सड़क तो काफ़ी अच्छा है लेकिन जल निकासी नहीं होने के कारण जो नाले का पानी है, जो घर से जो नाला का पानी निकलता है वो सड़क पे ही आके लग जाता है, जिससे इस सुखाड़ वाले दिन में भी बिहार में सुखाड़ घोषित हुआ है और सुखाड़ होने के बावजूद भी आप देख सकते हैं कि नाला का पानी जो है सड़क पे बह रहा है और इससे आने जाने वाले, पढ़ने जाने वाले, स्कूल जाने वाले, काम पे जाने वाले लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना हर दिन करना पड़ता है और दो चार होना पड़ता है। देख सकते हैं कि जो जल जमाव है वो काफ़ी दिनों से है और इससे हर दिन लोग परेशान होते हैं। कितना दिन से जल जमाव है? क्यों हो गए? 8-10 दिन हो गए। वार्ड कमिश्नर कौन है यहाँ 8-10 दिन हो गए, मर्द के 6-7 महीना हो गए। कितना कौन है वार्ड कमिश्नर? कौन है? यानी शर्मा है। क्या करता है वो? क्या क्या करते हैं? अरे दाम पर बिका गया, खरीद लिया लोग उसको। दाम पर बिका गया? हाँ, आप बताइए, दाम पर खरीद लिया लोग। आप भी बताइए ये कितना दिन से ये स्थिति जो बना हुआ है, कितना दिन से है? देखिए स्थिति तो लगभग बहुत दिन से है, करीब कहा जाए तो 5 साल पहले से है। लेकिन क्या कारण है कि जल जमा हुआ? देखिए कारण बहुत उद्देश्य है। नाला भी बना हुआ है। नाला भी बना हुआ है। देखिए मेन कारण है, देखिए कुछ आप चलिए कुछ हम चले, रास्ता कट जाएगा, ये स्थिति होना चाहिए गांव समाज में। ग्रामीण भी देखिए, ग्रामीण भी सही नहीं है। नाला है, इस पर बहुत तरह का करप्शन है। गाय भैंस गोबर सारा चीज मिट्टी नाला में जाएगा तो नाला कहाँ से पानी निकासी करेगा? सफाई भी तो होता है। सफाई भी होता। देखिए हम क्या कहे हैं कि 2 कदम आप चलिए 2 कदम हम चले, रास्ता कट जाएगा। कोई भी वार्ड कमिश्नर, कोई भी मतलब कि नेता हो या सफाई कर्मचारी हो, आप साफ सुथरा नहीं रखिएगा तो कितना कोई साफ करवाएगा? तो आपकी नज़र में मतलब क्या है? हमारे नज़र में दोनों करप्ट है, नेता भी करप्ट है, जनता भी करप्ट है। आप क्या कहेंगे? ये काफ़ी दिन से जो है जल जमाव है, हम भी आते जाते हैं और देखते हैं कि ये जो पानी है उससे काफ़ी लोगों को नुकसान हो रहा है। ये सब कार्य करने के लिए, ये दिखाने के लिए आपका धन्यवाद मैं देता हूँ। हम लोग तो रोज़ दिन आ रहे हैं, जा रहे हैं, देख रहे हैं कि इस वार्ड का भावी प्रत्याशी हम ही हैं, लेकिन ये तो 200 बरस हो गया ऐसा ही चलते। एक तरफ नाला बना तो ये नाला भी कोई काम का नहीं रहा। एक तरफ बना ही नहीं, एक तरफ बना ही नहीं, एक तरफ बना तो टोटल घर का जो पानी है रोड पर गिर रहा है। अब आने जाने वाले आदमी को इतना परेशानी झेलना पड़ रहा है। बच्चों लोग को स्कूल जाने में कितना परेशानी है, लोगों को काम करने में कितना परेशानी है, जाने आने जाने में। जो भी जाता है लोग, अब घर में जाते हैं तो बिना नहा कर घुसने में परिवार लोग को दिक्कत होता है। वो लोग बोल रही है कि नहीं नहा धोआ कर घुसिए, चूँकि पानी नाला का गिर रहा है रोड पर, उसी से छीटा उटा सब पड़ता है। अच्छा, लेकिन यहाँ के प्रतिनिधि जो है वो एकदम कान में तेल डालकर सोया हुआ है। इसके पहले जब ऐसे जो प्रतिनिधि थे वो भी कान में तेल डालकर सोया रहा। मेयर है, मेयर से जाकर हम बोले भी थे तो कहे कि हम टीम बनाकर भेजते हैं। आज तक मोटा मोटी 2 महीना हो गया लेकिन आज तक कोई टीम नहीं आया यहाँ, और न कोई जेसीबी आया, न कोई साफ करने वाला आया। जो कि वार्ड का जो काम होना चाहिए वो प्रतिनिधि समझ नहीं रहा है लोग। कोई प्रतिनिधि नहीं समझ रहा है, जहाँ तक ले मेयर भी नहीं समझ रहा है लोग। इसके लिए सभी लोग जिम्मेवार हैं। सभी, सबसे ज़्यादा प्रतिनिधि जिम्मेवार है। जनता का तो काम है रोड पर पानी गिराएगा, खेत में पानी गिराएगा, वो तो उनका पानी कहीं तो पानी निकलेगा, कहीं ना कहीं पानी तो निकलना होगा। लेकिन प्रतिनिधि का क्या फर्ज है? प्रतिनिधि का फर्ज है कि आकर अपने वार्ड में देखो कि कहाँ पानी गिर रहा है, कहाँ हमारा नाला जाम है। आखिर किस चीज़ का पैसा सरकार दे रही है? उसी का कराने के लिए न पैसा दे रही है। लाखों लाख का फंड जो है सफाई के लिए हमारे नगर निगम में दिया जाता है। 1 साल का बजट नगर निगम का 185 करोड़ आया था, लेकिन यहाँ कोई रुपया खर्चा हुआ है? 10-20 लाख रुपया खर्चा नहीं हो रहा है 1 साल में। ये जो दशा हुआ है, इससे ज़्यादा दशा खराब हुआ है जो 45 वार्ड का, जो भी 44 से जुड़ा हुआ है।
लेकिन ये इतना नरक के दासा हुआ है कि हद से ज़्यादा। तो यहाँ पे जो लोगों का कहना है कि इसके लिए प्रतिनिधि जिम्मेवार है, और लोगों से भी बात करेंगे और युवा से भी बात करेंगे। क्या लग रहा है, कौन इसमें दोषी है? कम शब्दों में कहा जाए तो इसमें सर दोषी दोनों आदमी को बोला जाएगा। मान लीजिए कि अगर ये जो भी प्रत्याशी जीते, चाहे हम जीते चाहे कोई भी जीतेगा, तो सबसे पहले जहाँ रहना है वहाँ अपना साफ सुथरा एरिया सफाई करके रहना है। मान लीजिए कि अपना अगर जो स्वयं का द्वार हो, घर हो, तो सबसे पहले तो उसको हमको ना साफ करना है। उसके बाद में कोई प्रत्याशी हो चाहे कोई भी नेता हो, लेकिन यहाँ के माना जाए तो दोनों आदमी दोषी हैं। सरकार भी दोषी है, सिस्टम भी दोषी है और लोग भी दोषी नहीं, सबसे तो पहले लोग दोषी हैं। सबसे पहले लोग दोषी जी। मान लीजिए कि अगर ये हमको पानी गिराना है तो कहाँ गिराना है, सबसे पहले सोचते हैं। जब हम नगर निगम में रह रहे हैं, शहरी क्षेत्र में रह रहे हैं, तो यहाँ हम उसके लिए प्रयास भी करना चाहिए। जी, हम अपना स्वयं से व्यवस्था करेंगे। मान लीजिए कि वहाँ पे क्या है कि जो हम अपना पंचोखा तो भी रख सकते हैं, थोड़ा ज़मीन है तो उसमें कैसे हमको रहना है, सबसे तो पहले अपने आप में सोचना है। ऑलरेडी जब नाला है और छपरा नगर निगम के अंदर ही आता है, तो ये तो जिम्मेवारी नगर निगम के भी है ना, जी, कि जी। वो भी इस पर ध्यान दे। आप क्या मानते हैं? हम क्या माने, हमें 5 साल से हम तो हिल ही रहे हैं, 10 साल से। जिम्मेवार कौन है इसके लिए? इसके तो जिम्मेवार रोड पानी गिरा है, उसको जिम्मेवार है, और कोई जिम्मेवार है? पब्लिक मान लीजिए कि पब्लिक कोई भी जिम्मेवार है, प्रत्याशी रहे, कोई भी प्रत्याशी रहे तो क्या कर सकता है? 1 दिन आएगा, 2 दिन आएगा, 5 दिन आएगा, भैया आप ही के ड्यूटी में वो नहीं ना है। गिराने का जगह तो होना चाहिए। पानी गिराने का जगह कहाँ है? द्वार है तो द्वार पर तो लोग पानी गिराएगा नहीं ना, नाला बना देगा रोड पर। नाला बना है इसमें, देखिए ना, नगर निगम में हम लोग है ना, नगर देख सकते हैं कि जो बगल पानी ऐसे है, नाला है, एक साइड नाला बना हुआ है, वो भी नाला जो है कचरा से भर गया है। ये जो स्थिति है वो वार्ड नंबर 44 छपरा नगर निगम की है। और भी वार्ड से हम जाकर दिखाएंगे क्या स्थिति है। अब इसके लिए सामाजिक कार्यकर्ता तो बहुत आ रहे हैं, मेयर के प्रत्याशी के रूप में आ रहे हैं, चाहे जो भी रूप में आ रहे हैं, और बहुत सारे दावा कर रहे हैं कि ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन उनका कितना तक प्रयास होता है और क्या होता है, अब ये लोगों को सोचना है और देखना है कि कौन उनके लिए भविष्य अच्छा रखेगा और क्या करेगा। अब तक के लिए इतना ही। राजेश मिश्रा, राष्ट्रीय टीवी, छपरा, वार्ड नंबर 44 से।